जी आप इसी रखो। सीधे कर दिया स्टार्ट। जी अब छोड़ना मत ना मुझे। उल्टे हो गया। स्टार्ट। ऐसे पकड़ लिया। ये पैर नजदीक कर लो, इसको सीधा करो, सीधा करो, नीचे का। अब छोड़ना मत ना। ठीक है, सीधे स्टार्ट। आया जी यहाँ से इधर ऊपर। स्टार्ट करें। जी गर्दन लूज छोड़ो। लूज